दिल्ली में प्रदूषण का कहर व जहर स्वास्थ्य के लिए दुखदाई व कष्टदायी। दूषित वायु में सांस लेने के कारण मुझ दिल्ली के पूर्व भाजपा विधायक डॉक्टर विजय जॉली को पिछले 3 महीनों से लगातार दिन व रात में खांसते रहना पड़ा। खांसी की दवा की अनेक दवाई की शीशियां पीने के बाद भी मैं हैरान परेशान व छाती में दर्द से पीड़ित व दुखी रहा। लेकिन 25 नवंबर से 15 दिसंबर तक दिल्ली व देश से विदेश की यात्रा, ट्रिनिडाड, गुयाना, सुरीनाम व अमेरिका देशों की यात्रा पर जाने के बाद से मेरी खांसी का मर्ज व दर्द हवाई हो गया। अब मैं सामान्य हूं। मैं आप सबको यह भी बताना चाहता हूं कि दिल्ली सरकार ने कनॉट प्लेस नई दिल्ली में प्रदूषण नियंत्रण के लिए केवल एक स्मॉग टावर 22 करोड़ 91 लाख 35,661 रुपए की लागत से लगाया था। इसके रख रखाव पर दिल्ली सरकार ने पिछले एक वर्ष में 2 करोड़ 58 लाख 53,387 रुपए खर्च किए, लेकिन आज तक यह स्मॉग टावर पूरी तरह से चालू नहीं हो सका। दिल्ली में दूषित व जहरीली हवा से 30% छोटे छोटे बच्चों की आंखों पर चश्मे लग रहे हैं और बूढ़े बुजुर्ग आंखों से दिन में अंधे हो रहे हैं। युवा दिल व फेफड़ों की गंभीर बीमारियों से पीड़ित हो रहे हैं। केजरीवाल सरकार दिल्ली वालों के स्वास्थ्य के प्रति बेपरवाह है। यह मानवता के साथ घोर अन्याय है। गरीब और आम आदमी जाए तो जाए कहां? केजरीवाल सरकार को मेरे प्रश्नों का उत्तर देना होगा। जय हिंद।